वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। जी, मेरा नाम अहमद अली है और ये मेरा होमवर्क का जैसे ये पहला सेक्शन है। अच्छा बेटा, एक आपसे क्वेश्चन पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कीबोर्ड पर कितने किस्म की कीज़ होती हैं। जैसे कि अल्फ़ाबेटिक कीज़, न्यूमेरिकल कीज़ वगैरह वगैरह, इनकी कैटेगरीज कितनी हैं। हमने 7 कैटेगरीज डिस्कस की थी। आप ये बता दें कि कीबोर्ड इन्वेंट किसने किया है। नहीं, चार्ल्स बेबेज ने नहीं। क्या बता रहे हो बताओ। अच्छा क्या है, बताओ नाम। क्या? क्रिस्टोफर लैथम शोलिस। यस जी, क्रिस्टोफर लैथम शोलिस। अच्छा, एक सवाल और आपसे पूछ लेते हैं। आप मुझे ये बताएं कि ये जो आखिर में नीले रंग की पट्टी है, आखिर में, यस ये वाली, इसे क्या कहा जाता है। टास्क बार। वेरी गुड जी, शाबाश। ठीक है जी, ठीक है, स्टार्ट कर दें बेटा। अच्छा, सवालों की आपने टेंशन नहीं लेनी, आपने बिल्कुल रिलैक्स होकर लिखना है, क्योंकि ये क्वेश्चंस आंसर का नहीं है हमारा टेस्ट। आपने अपनी बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करनी है। क्या रीसेट कर लें, कोई बात नहीं। यस जी, 53। यस जी, 53 बेटा आपका स्कोर है। इस हिसाब से आपके चूँकि 50 से ऊपर नंबर है तो आपको नंबर 25/25 पूरे दिए जा रहे हैं। ठीक है, थैंक यू जी।